हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल बाबा महाकाल रेफ्रिजरेशन में। दोस्तों, यह सैमसंग कंपनी की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जिसमें फ़ॉल्ट है। इसका जो ड्रायर है वह बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो यह जो स्पिन ड्रम है वह बिल्कुल लूज हो चुका है। वह जिस तरफ हम उसको कर रहे हैं वह उसी तरफ जा रहा है और सेंटर पोजीशन में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, ऐसा जब इसकी बफर रबड़ कट जाती है तब ऐसी प्रॉब्लम आती है कि जैसे ही हम उसमें कपड़े डालते हैं तो वह डग डग की आवाज़ करने लगता है। तो आज हम सीखेंगे दोस्तों सैमसंग कंपनी की वॉशिंग मशीन की बफर रबड़ कैसे चेंज करते हैं। और जो कंपनियों की वॉशिंग मशीन होती हैं दोस्तों, उनमें जो बफर रबड़ को चेंज करना आसान रहता है, इसका थोड़ा कठिन रहता है दोस्तों, क्योंकि इसकी बफर रबड़ चेंज करने के लिए हमें ऊपर का पूरा सिस्टम खोलना पड़ता है। सबसे पहले हम इसके ऊपर के स्क्रू जो हैं, ऊपर वाला हिस्सा खोलने के लिए सब खोल लेंगे, जिससे हम अपना स्पिन ड्रम निकाल सकें बाहर। जब तक स्पिन ड्रम बाहर नहीं निकलेगा तब तक बफर रबड़ चेंज नहीं हो सकती है दोस्तों। वीडियो हो सकता है दोस्तों लंबी हो जाए, पर आपको नॉलेजेबल रहेगी अगर आप इस वीडियो को प्रॉपर देखोगे। तो आप कभी भी सैमसंग कंपनी की वॉशिंग मशीन की बफर रबड़ और स्पिन ड्रम आराम से चेंज कर सकोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों, जब ऊपर का जो कवर है इसको खोलने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसकी जो ड्रेन रस्सी है उसको खोलना पड़ता है, और प्लस इसमें जो स्पिन मोटर में जो ब्रेक वायर रहता है उस ब्रेक वायर को भी खोलना पड़ता है, क्योंकि यह सीधे हमारे ऊपरी कवर में कनेक्ट रहते हैं। जब तक यह नहीं खुलेंगे तब तक ऊपर का हिस्सा ऊपर नहीं उठेगा। इसमें आगे लॉक लगे हुए होते हैं। अभी इसमें और भी स्क्रू कसे हुए हैं। जो हमारा जो टाइमर वाला सेक्शन है इसको हम खोलेंगे और देखेंगे इसमें 2-3 जगह स्क्रू कसे हुए हैं, उनको और हम खोल लेंगे, जिससे हमारा ऊपरी कवर अलग हो जाएगा। हमने सारे स्क्रू खोल लिए हैं और ऊपरी कवर अलग हो गया है, आप देख सकते हो दोस्तों। अब हम इसका जो स्क्रू आप पुल्ली से कनेक्ट रहता है ड्रम वाला, वह खोल लेंगे, जिससे हमारा ड्रम ऊपर का निकल आए। अब हमें सीधा ड्रम को ऊपर की तरफ खींच लेना है। इसमें दोस्तों प्रॉब्लम आप देख सकते हो कि इसमें यह वाली बफर रबड़ हम इसमें लगाएंगे, गोदरेज कंपनी की यूनिवर्सल कसने वाली। उसमें जो दोस्तों लगी है वह लॉक वाली लगी रहती है, लेकिन हम इसमें अब लॉक वाली बफर रबड़ नहीं लगाएंगे, इसमें हम कसने वाली बफर रबड़ लगाएंगे। पुरानी रबड़ को निकालने के लिए सबसे पहले उसकी जो रबड़ है हम पहले केवल उसको निकालेंगे, उसके बाद जो उसमें प्लास्टिक की लॉक लगे हुए हैं उसको बाद में निकालेंगे। अब हम इसके लॉक वाली जो प्लास्टिक है उसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। उनको दोस्तों लॉक सीधे सिंपल रहते हैं, अंदर की तरफ करोगे तो आराम से निकल आते हैं, खुल जाते हैं लॉक। बस इसको लगाने के लिए सबसे पहले हमें जो चूड़ी वाला सिस्टम है उसको नीचे लगा देते हैं, ऊपर से बफर रबड़ को रख देते हैं
और फिर नीचे से उसको हम कस देंगे। आपको मैं बारीकी से दिखाऊंगा एक एक चीज़, कैसे बफर रबड़ लगाते हैं, कैसे कसते हैं। बफर रबड़ को कसने के लिए दोस्तों ऊपर से उसको दबाया जाता है और नीचे से उसको कसा जाता है। अगर हम सोचें केवल नीचे से कसेंगे तो वह पूरी तरह से घूमती जाएगी। इसीलिए मेरे साथ जो भी मेरा हेल्पर था उससे मैंने ऊपर से उसको पकड़ने के लिए बोला है और अब मैं इसको कस दूंगा नीचे से। दोस्तों यह एंटी क्लॉकवाइज कसती है और क्लॉकवाइज खुलती है, यह आपको ध्यान रखना हमेशा। और दोस्तों जो यह ड्रम है, ड्रम को बफर रबड़ की जो बुश है उसमें कैसे डालते हैं ये भी आपको मैं दिखाई देता हूँ, जिससे आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपनी एक उंगली को उसकी जो बुश है उस बुश पे रखना है। मैं आपको प्रॉपर दिखाता हूँ जिससे आप कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। आपको ऐसा करना है, उसके ऊपर एक ऐसी उंगली रखना है और उसी के सहारे से ड्रम को लगा देना है। अब हम इसका ऊपर का कवर लगा देंगे दोस्तों। इसको हम प्रॉपर एडजस्ट कर देंगे बिठाल कर और फिर उसके स्क्रू सारे कसना है हमें, जैसे हमने खोला था वैसे ही कसना है। वैसे ही ब्रेक वायर लगाना है, ड्रेन रस्सी लगाना है, ऊपर का कवर सेट करना है। दोस्तों अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आया हो, अगर आपको कुछ भी लगे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको कमेंट में उसका जवाब दे दूँगा। यह इसकी आप देख सकते हो दोनों वायर आए हुए हैं। सबसे पहले इसकी पुल्ली का जो स्क्रू हमने खोला था खोलने के लिए ड्रम को, अब उसको हम लगा देंगे। बस आपको ये विशेष ध्यान देना है, जो ड्रम रहता है उसका जो कसने वाला पॉइंट होता है उसी पे पॉइंट पे हमें कसना है। अगर हमने उसको घुमा दिया और जो उसमें खांचा बना रहता है कसने के लिए उस पर नहीं कसोगे तो हमारा ड्रम बार बार आवाज़ करेगा। और यह एल्युमिनियम की पुल्ली रहती है, इसको बड़े आराम से कसना पड़ता है। ज़्यादा टाइट करोगे तो यह स्लिप हो जाता है स्क्रू, इसीलिए नॉर्मल टाइट किया जाता है इसको। यह इसकी ड्रेन रस्सी है, इसको लगा देंगे हम, जिससे हमारा पानी वॉशिंग मशीन का ड्रेन होता है। और यह इसका ब्रेक वायर है, जिससे हमारा जब स्पिन का ढक्कन जो है ऊपर उठाते हैं तो ब्रेक लग जाता है। हम इसको चला कर देखेंगे।
अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों। मेन प्रॉब्लम थी उसकी जो रबड़ थी वह फटी हुई थी, जिसके कारण वह पूरी डग डग की आवाज़ करता था और अंदर चारों साइड लगता था वह। अब आप देख सकते हो सेंटर में भी है, पहले चारों तरफ ऐसे ही नॉर्मल हो जा रहा था। दोस्तों अगर आपको वीडियो कुछ भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको और भी नॉलेज मिल सके। एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव, आर ओ का काम सीखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।